अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारे पास सोनी का ये एक सिस्टम है। इसका मॉडल है HT-RT3। ये उसका सबवूफर है। इस सबवूफर में प्रॉब्लम ये है कि ये ऑन हो जाता है, लेकिन इसमें डिस्प्ले भी आता है। लेकिन इसका जो टच कंट्रोल पैनल है ये वर्क नहीं कर रहा। आज हम इसको चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम्स क्या है और इसको फिक्स कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसको ऑन करते हैं। ये देखें, ये इसका डिस्प्ले आ रहा है, लेकिन इसके ऊपर जो ये टच फंक्शंस है ये कोई भी वर्क नहीं कर रहा। अगर हम इसको रिमोट की मदद से यूज़ करें तो हम चेक करेंगे कि वो प्रॉपर रिमोट के साथ वर्किंग कर रहा है। ये देखें, ये हमारे पास रिमोट है। इससे हम अगर इसका वॉल्यूम वगैरह कोई भी चेक करते हैं, ये रिमोट की मदद से भी काम नहीं कर रहा है। ये ऑन होता है, लेकिन इसके जो टच फंक्शन वगैरह हैं ये काम नहीं। अभी हम इसको ट्रबल करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और हम इसको कैसे फिक्स करें। तो सबसे पहले हमें ज़रूरत होगी है फ्लैट स्क्रू ड्राइवर या इस तरह की कोई चीज़ जिसकी मदद से हम इस सबवूफर को ओपन करेंगे। या हमने सबवूफर को बंद कर लिया है। यहाँ से आपने थोड़ी सी एहतियात करनी है कि ये इसके जो कनेक्शंस हैं इनको एहतियात से आपने ओपन करना है। यहाँ से अच्छा, ये आप देखें तो ये एक चेक है, ये इसका अच्छा होगा फैन। ज़्यादा चांसेस ये नहीं कि ये प्रॉब्लम इसी की वजह से, क्योंकि ये हमारे पास इसका टच कंट्रोल है और ये जो रिमोट वगैरह के फंक्शंस है वो ये ट्राई करते हैं। एक हो सकता है यही से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। इसके लिए हम सबसे पहले ये स्ट्रिप डाउन हो दे। ये हमने इसको सेपरेट कर लिया है। अच्छा, इसको अगर हम गौर से देखें तो इसमें 3-4 स्ट्रिप्स पीसीबी की अलग अलग से लगी हुई हैं और इसके साथ ये रेबन केबल लगी हुई। इसमें ये हमारे पास टच पैनल है, ये ब्लूटूथ कंट्रोल है, ये हमारे पास जो यूएसबी है इस साइड से यूएसबी लगती है, ये है हमारे पास। अच्छा, ये हमारे पास सामने जो है ये NFC कार्ड। मैं इनको एक दफ़ा आपको सारे कार्ड अलग करके भी दिखाऊंगा। इनमें से किसी कार्ड में भी अगर आपको जिस फंक्शन में प्रॉब्लम आ रही है आप उसको चेंज करके प्रॉब्लम को इजीली फिक्स कर सकते हैं। चलिए, हमारा प्रॉब्लम तो मुझे लगता है इजी सॉल्व हो जाएगा, लेकिन ये लगाने के लिए मुझे इस पीसीबी को उतारना पड़ेगा। चलिए ट्राई करते हैं। इस वीडियो को आप कोशिश करें एंड तक देखें। इसमें मैं आपको मज़ीद भी जो इसमें प्रॉब्लम्स आते हैं वो इसी वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा प्रॉब्लम आए सो आपने क्या करना है और कौन सा कार्ड रिप्लेस करना है। तो चलिए शुरू करते हैं।
ये हमने इसके सारे पार्ट्स ओपन कर लिए हैं। इसमें ये हमारे पास टच पैनल है, इसके ऊपर ये बटन लगे हुए। अगर आपके टच पैनल में कोई प्रॉब्लम है तो वो आप इसका टच पैनल चेंज करेंगे। और इसका पार्ट नंबर जो है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता। ये इसका पार्ट नंबर है। एंड इसमें यूएसबी कार्ड है। एंड इसका जो पार्ट नंबर है ये इसका पार्ट नंबर है। इसी तरह ये हमारे पास एलसीडी है। एंड इसमें जो बाकी फंक्शन है ब्लूटूथ HDMI वगैरह की जो हम सिलेक्शन करते हैं, जो रिमोट का फंक्शन होता है वो इस कार्ड में होता है। इसका जो पार्ट नंबर है वो इस एलसीडी के नीचे लिखा हुआ है, हमें वो एलसीडी उतारनी पड़ेगी। एंड अगर आपके NFC कार्ड में मसला है तो ये हमारे पास इसका NFC कार्ड है, इसको आप रिप्लेस करेंगे। क्योंकि अभी हमारे इस पैनल में इस कार्ड में मसला था, इसका जैक थोड़ा सा जैसा कि हमने दिखाया था कि उसकी स्ट्रिप लूज थी, वो हमने वापस लगाई है। तो एक दफ़ा हम इसको लगाने के बाद दोबारा चेक करें। इसको हम दोबारा सिंबल करेंगे। इसके बाद हम एलसीडी को वापस टच पैनल को वापस लगाएंगे। क्योंकि अगर हम पहले एलसीडी वगैरह को लगा देंगे तो फिर इस टच पैनल को वापस लगाना मुश्किल हो जाएगा। के बाद हम स्ट्रिप को वापस लगाएंगे। के बाद हम एलसीडी को वापस अपनी जगह पर फिक्स करेंगे। के बाद हम एक दफ़ा इसको वापस लगा कर टेस्ट करेंगे, उसके बाद हम इसको क्लोज।
ये स्विच वापस लगा देंगे। इस तरह ये जो स्ट्रिप है ये यहाँ पर लगाएंगे। इसको ऑन करते हैं। ये हमने इसको कनेक्ट कर लिया है एंड ये इसको और ऑन करते हैं। ये देखें जो इसका प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है एंड इसके सारे फंक्शन जो है वो भी काम कर रहे हैं। देखिए USB, TV, एनालॉग, ब्लूटूथ, ये ब्लूटूथ है एंड ये वॉल्यूम डाउन एंड ये वॉच सारे फंक्शंस। अब हम इसको वापस क्लोज कर देंगे। Thanks for watching. Allah Hafiz.